आप देख रहे हैं वोट 24 न्यूज़। ग्राम प्रधान और ग्रामीणों ने स्वास्थ्य केंद्र में व्यवस्था के चलते रोष प्रकट किया। प्रधान ने कहा कि स्वास्थ्य केंद्र की इमारत जर्जर अवस्था में है और यहाँ की व्यवस्था बहुत ही दयनीय है। ग्रामीणों ने रोष प्रकट करते हुए कहा कि स्वास्थ्य केंद्र में न तो नल में पानी आ रहा है और न ही स्वास्थ्य केंद्र में जुकाम, बुखार, नज़ले तक की दवा उपलब्ध हो पा रही है। आइए देखते हैं सहारनपुर से मुबारक चौधरी की खास रिपोर्ट। स्वागत है आपका अवर 24 न्यूज़ में। हम मौजूद हैं ग्राम पंचायत पासू, खंडरामपुर के अंतर्गत पड़ती है। यहाँ हमारे अखबार ने, लखनऊ से प्रकाशित अखबार है अवर 20, एक खबर प्रकाशित की थी कुछ माह पहले। 4 बेड का ये हॉस्पिटल है पासू के अंदर। उसमें हमने कुछ यहाँ जो अव्यवस्थाएं फैली हुई थी उन्हें उजागर किया था। यहाँ के ग्राम प्रधान प्रदीप उर्फ सुंदरा, उन्होंने हमें और हमारे चैनल को अवगत कराया है कि जी आपके समाचार प्रकाशित होने के बाद कुछ यहाँ पे थोड़ा सुधार हुआ था। जिस बिल्डिंग में यहाँ पे एक डॉक्टर हैं जो फार्मासिस्ट हैं, एक जो यहाँ पे इंचार्ज हैं और एक जो लड़का मलहम पट्टी करता है, उन 3 लोगों के अलावा यहाँ पे कोई और डॉक्टर नहीं है। अन्य जो व्यवस्थाएं हैं वो सब बिल्डिंग की वो सब ऐसे ही पड़ी हुई हैं। उसके बाद अभी भी जो बिल्डिंग पे जो पेड़ जैसे भी खड़े हुए थे वो ऐसे ही खड़े हुए हैं। बाहर उनमें कोई किसी तरह का ग्रामवासियों को सुधार होता नहीं दिख रहा है, जिसके बाद दोबारा हमें अवगत कराया गया और हम लोग यहाँ आए हैं। अभी सभी ग्रामवासी यहाँ मौजूद हैं, बताएंगे अपनी समस्याएं। जी बताएं। हाँ जी, यहाँ कोई अवस्था नहीं है जी। जी ये देखो पेड़ खड़े इस पर बिल्डिंग पर। अच्छा। हाँ जी, तो यहाँ डॉक्टर वो आने चाहिए। अच्छे बीमारी फैल रही है जी गाँव में। अच्छा। हाँ जी, डेंगू और वगैरह, टाइफाइड। तो आप क्या चाहते हैं, क्या होना चाहिए? इसमें बढ़िया इलाज होना चाहिए जी। 4 बेड का वो है जी। हो नहीं रहा है। कितने समय से बना हुआ है हॉस्पिटल? हो गया जी 25-30 साल कम से कम। अच्छा, तो जब आप यहाँ आते हैं तो आप क्या कमियाँ देखते हैं यहाँ पे, क्या मतलब होना चाहिए यहाँ? यहाँ जी बिल्डिंग होनी चाहिए जी, बढ़िया। दवाई नहीं मिलती। हाँ, ये दवाई नहीं मिलती यहाँ पर। कोई इलाज नहीं है, कोई इलाज नहीं है जी, किसी अभी तक नहीं मिलती है, कोई इलाज नहीं है, कोई लाभ नहीं है। 4 बेड का हॉस्पिटल है और अपनी इन समस्याओं से अवगत कराते हुए इन सभी ने बारी बारी अपनी सभी परेशानियां कि भाई कोई भी यहाँ रोग हो या किसी को कोई बीमारी हो उसका कोई किसी तरह का लाभ नहीं हो रहा है। अब मौजूद है यहाँ पर ग्राम प्रधान, मौजूदा जो वर्तमान प्रधान है प्रदीप उर्फ सुंदरा, जिन्होंने हमें पहले भी अवगत कराया और आज भी इस इतनी बड़ी समस्या को लेकर ग्रामवासी परेशान है। इस बीमारी के दौर में रोग से पीड़ित है और जो दूर बाहर बड़े शहरों में और बाहर छोटे छोटे रोग को लेकर जाना पड़ रहा है, यहाँ मौजूद है। वो बताएंगे कि क्या समस्या है, किस वजह से ये नहीं हो पा रहा है और क्या मुख्य वजह है इसके इस तरह से जो है इस हालत में, इस दुर्दशा में क्यों ये अस्पताल है। जी प्रधान जी, स्वागत है आवर 24 न्यूज़ में आपका। धन्यवाद जी बताएं। मेरा नाम प्रदीप सिंह उर्फ सुंदरा जी। मैं ग्राम पंचायत पांसू वर्तमान प्रधान। जी। आपको इस बात का अच्छी तरह मालूम है कि पहले भी इसी तरह अवगत कराया गया था। जी। कई बार विभागों को लिखित व मौखिक और अन्य और साधनों द्वारा पेपर तक भी पहले भी निकलवाया गया था। जैसे अभी सभी ग्रामवासियों ने, मेरे साथियों ने आपको बताया कि 20 वर्ष पुरानी ये बिल्डिंग, इसमें करोड़ों रुपया सरकार का पूरी तरह से चपत लगती नजर आ रही है। अंदर से खंडर में ये तब्दील हो चुकी है। ये पेड़ आप देख रहे हैं, ये पेड़ भी आप देख रहे हैं और अंदर की हालत तो आप देखेंगे तो रूहें ही जाग जाएंगी। अगर अंदर आप देखेंगे तो बहुत स्थिति खराब है। लेकिन बार बार अवगत कराने के बाद भी विभाग के कर्मचारियों को कोई जूं नहीं रेंगती और बड़े दुख की बात है कि काफ़ी प्रयासों के बाद भी और आज फिर उसी प्रयास पर हम आपको उधर आबादी के पास पे अब फिर यही उम्मीद है कि सरकार के तक ये बात पहुँचे और कोई भी विभाग का कर्मचारी इसकी सुध ले तो हमें भी यहाँ राहत की सांस मिले। अन्यथा हम बार बार यही प्रयास करते रहेंगे। ठीक है, ये थे ग्राम प्रधान प्रदीप उर्फ सुंदरा, जो इस समस्या को बहुत ही युद्ध स्तर पर लेकर चल रहे हैं कि यहाँ पर सुधार हो और काफ़ी इन्होंने यहाँ सफाई व्यवस्था वगैरह का भी प्रबंध किया है। उसके बावजूद भी जो मुख्य समस्या निकल कर आ रही है वो ये है कि छोटे मोटे रोग जिनकी दवाइयाँ यहाँ पे मिलनी चाहिए, जिसकी व्यवस्था यहाँ पे होनी चाहिए, वो नहीं है और यहाँ की जो व्यवस्था है वो लचर है और दयनीय स्थिति में ये खंडर में तब्दील जो है अस्पताल हो चुका है। इस समस्या से ग्रामीण बहुत परेशान हैं और दर्जनों की तादाद में लोग यहाँ हैं
सभी। इस बारे में आपका क्या कहना है? मतलब आप लोग यहाँ आते हैं, देखते हैं आके, जैसे अभी समस्याएं चल रही हैं, बुखार चल रहा है, डेंगू चल रहा है, ये 4 बेड का हॉस्पिटल होने के बाद मतलब आप कैसे देखते हैं इस अस्पताल को? डॉक्टर यहाँ की लोग तो है नहीं यहाँ, थोड़े डॉक्टर का स्टाफ थोड़ा ही है जी। और दवाई दुई भी कम यहाँ में है। भर्ती तो है ही नहीं इनमें कमरों में कोई भी। तो जो बिल्डिंग बनी हुई है ये नाम मात्र बस ऐसे ही स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है? हाँ बस बना के खड़ी कर दी, उसके बाद इनमें कोई कुछ नहीं आया, ना कोई डॉक्टर आया ना कोई। जी क्या करें जी? ये बाहर कस्बे में या सहारनपुर में इलाज कराते हैं, यहाँ पे गांव में कोई इलाज नहीं मिलता है। यहाँ गांव में अस्पताल होते हुए कोई इलाज। ठीक है जी जी आप बताएं। जी मेरी यही मजबूरी है, 20 साल से ये अस्पताल कटा, हम लोग यहाँ डॉक्टर होने चाहिए, सब सुविधा होनी चाहिए गाँव लोगों को। जब ये अस्पताल बना, राजधानी है जी। आप ग्राम पंचायत सदस्य भी जी। हैं? ठीक है। हम तो चाहे बिल्डिंग बनी हुई 20 साल तक, जी। इसका क्या लाभ हो रहा है? इसमें हमें कूड़ा पड़ा है, टूट गिरा लगी, उसका क्या लाभ है? हम तो चाहते हैं कि गांव वासियों को पूरी सुविधा मिलनी चाहिए जब ये बना हुआ, नहीं तो लोगों फिर का कहना है दीवारें भी साइड की टूटी पड़ी हैं। सब टूटी हुई है। आप देखो पेड़ खड़े हैं बिल्डिंग है उसकी क्या हालत है जी। अंदर जो बिल्डिंग है सब इसमें यहाँ तो मच्छर पैदा हो रहे, आप घुस कर देख लो अंदर। जी जी देखेंगे, आप बताएं पहले। बस मैं तो ये है जी, हम तो सुविधा चाहें, गाँव वालों की सुविधा होनी चाहिए सब। आप कुछ बताना चाहेंगे? हाँ जी, बहुत दिन से बिल्डिंग पड़ी है, गरीब आदमी बताओ सहारनपुर कैसे जाए, यहाँ भर्ती जरूरी हो जी, 2-4 क्या बेड कमियां का। देखते हैं आप यहाँ पे? क्या कमियां हैं इस अस्पताल में? डॉक्टर की कमी है जी। अच्छा। हाँ जो यहाँ होना चाहिए जी, जो भर्ती होनी चाहिए यहाँ, मरीज बाहर ना जाना चाहिए। भाई साहब यहाँ पहले तो एक जल की व्यवस्था ही नहीं है, नलका भी बहुत खराब हो रहा है, पानी बहुत गंदा दे रहा है। अगर कोई यहाँ से लेता है पानी, बहुत गंदा पानी दे रहा है। चिकर देने कोई तार बाट कुछ नहीं है जी जी। ना लाइट की व्यवस्था है यहाँ से, रात को ऐसा लगा जैसे शमशान घाट। अच्छा अच्छा। कोई व्यवस्था यहाँ लाइट की नहीं है।